नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं। आज की इस वीडियो में हम जूनियर असिस्टेंट के संपूर्ण सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जूनियर असिस्टेंट में कौन से सब्जेक्ट से कौन कौन से चैप्टर आपके आने वाले हैं, ये 2000 जो अभी जल्द ही 2022 में आपका एग्ज़ाम हुआ है, 23 में जो एग्ज़ाम हुआ है उसका है, अभी टाइपिंग उसकी चल रही है, तो उसका सिलेबस है, अभी अपडेट सिलेबस है। तो सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आपको पता होगा रीजनिंग पूछी जाएगी, इसमें हिंदी पूछी जाएगी, जीके जीएस पूछी जाएगी। कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। कंप्यूटर पूछी जाएगी, तो आपकी जो जीएस होगी उत्तर प्रदेश जीके 20 नंबर की आएगी, और आपका जो कंप्यूटर होगा वो भी इसमें पूछा जाएगा। कॉन्सेप्ट रिलेटेड डेवलपमेंट इन द फील्ड्स, ये उसी के एरिया से 15 नंबर का होगा। कंप्यूटर मान लेते हैं, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, ठीक है, वो 15 नंबर का। उसके बाद जनरल नॉलेज 20 नंबर आ जाएगा। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग आपके 15 नंबर की आ जाएगी। हिंदी आपकी 30 नंबर की आ जाएगी। टोटल 100 मार्क्स हो जाएंगे। तो आपका ये सिलेबस है, और जल्दी से हम देखते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट से कौन कौन से चैप्टर यहाँ से पूछे जाने वाले हैं। तो आपके कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से देख सकते हैं, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर हो गई। उसके बाद ये आपके मान लीजिए हिस्ट्री जियोग्राफी उसके जीएस के हैं, ठीक है। हिस्ट्री हो गई, आर्किटेक्चर हो गए, फेस्टिवल हो गए, फोक डांस हो गए, लिटरेचर हो गए, इन द सेंस कि जितने भी डांस वगैरह हैं वो सारे आ जाएंगे आपके। हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, एग्रीकल्चर, इकोनॉमी, उत्तर प्रदेश की जो है, नेचुरल रिसोर्सेज, सोशल कस्टम, जियोग्राफिकल इंडिपेंडेंस, इन्वायरमेंटल, रीजनल लैंग्वेज, हेरिटेज, ये जितनी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। उसके बाद कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम, स्प्रेडशीट, ईमेल, सोशल नेटवर्किंग, नॉलेज ई गवर्नेंस, डाटा फाइनेंशियल टूल्स एंड एप्लीकेशन, इंटरनेट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, बिग डाटा प्रोसेसिंग एंड डीप लर्निंग, मशीन लर्निंग, इंटरनेट एंड थिंग्स। तो ये सारी चीज़ें आपकी कंप्यूटर का सिलेबस है, ये सारे कंप्यूटर में आ जाएंगे। उसके बाद आपके जनरल नॉलेज में हिस्ट्री, फ्रीडम इन जो मोमेंट था उसके लिए जनरल साइंस आ जाएगी, इकोनॉमिक आ जाएगी, पॉलिटी आ जाएगी, वर्ल्ड जियोग्राफी, पॉपुलेशन आपकी जो है, करंट अफेयर्स के साथ में तो जीएस में आ जाएगी। और जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में आपके वही रीजनिंग के जो भी नॉर्मल चैप्टर होते हैं बेसिक से वो पूछे जाएंगे, जैसे नॉन वर्बल से हो गई, अर्थमेटिकल हो गई, फिगर क्लासिफिकेशन, रिलेशनशिप और डिटर्मिनेशन, विजुअल मेमोरी, डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एनालाइजिंग एंड एडजस्टमेंट, स्पेस वैल्यूएशन एंड द सिमिलरिटी एंड द डिफरेंस। तो ये भी सारणी वगैरह के जितने भी क्वेश्चन है, नॉर्मल रीजनिंग सारी आएगी ना। क्लॉक, कैलेंडर, ये टाइप के जो हैं क्यूब इस टाइप के चैप्टर इसमें नहीं है, तो नॉर्मल से रीजनिंग आएगी। हिंदी भी नॉर्मल आने, मुहावरे, अलंकार, समास, विलोम, संधियाँ, पर्यायवाची, लोकोक्ति, तत्सम, तद्भव, वाक्यांश के लिए शब्द, कारक, काल, वर्तनी, त्रुटि। तो बेसिक जितना भी सिलेबस है, बेसिक हर एग्जाम, हर जो सब्जेक्ट है उसका बेसिक है, सारा कुछ बेसिक पूछा गया। ये हिंदी में बेसिक है, और आपका रीजनिंग में भी बेसिक चैप्टर है, जनरल नॉलेज में भी। जनरल नॉलेज में तो सारे से कहीं भी पूछ सकते हैं, उस टाइप के सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो सारे हैं। उसके बाद कॉन्सेप्ट एंड डेवलपमेंट जो आपका कंप्यूटर होता है उससे भी बेसिक जितना है, ऊपर ऊपर नॉर्मल नॉलेज के लिए CCC लेवल का इसमें भी पूछेंगे मान लीजिए। और इधर से जो आपका यूपी जीके है, यूपी जीके से फोक डांस, हेरिटेज, यूपी की जितने भी कल्चर हैं उनके बारे में पूछेंगे। हिस्ट्री यूपी की क्या है, ये सारी यूपी के बारे में पूछ लेंगे। उसके बाद आपको जैसे मैंने पैटर्न दिखा दिया, उसके बाद इसमें क्वेश्चन 100 होते हैं, 100 मार्क्स होते हैं, टाइम 2 आवर का होता है, और मार्किंग निगेटिव जो होती है 2.5 की मार्किंग होती है। निगेटिव 2.5 की मार्किंग हो जाएगी, 120 मिनट हो जाएंगे, 100 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो बहुत ही समय आप आसानी से इसे अपने टाइम में अटैम्प्ट कर सकते हैं, टाइम बहुत ही ज़्यादा है। जूनियर असिस्टेंट और यूपी पुलिस की जितने भी क्लासेस हैं, यूपी जीके हो गया, कंप्यूटर हो गया, हिंदी हो गया, इन सब की जो क्लासेस हमारे चैनल पर लगातार चल रही हैं। अगर आप प्लेलिस्ट पर विजिट करिए, वहाँ से देख सकते हैं, या आप हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से इंडिविजुअल वीडियो देख सकते हैं। तो बहुत सारे इस प्रकार की वीडियो हैं जो हमारे चैनल से आपको हेल्पफुल मिल सकती है। तो हमारे साथ बने रहिए, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। थैंक यू, जय हिंद।